Hello students, good morning. Jai Shri Krishna. Myself Raju sir and I heartily welcome to you in my educational YouTube channel M Education. So my dear students, in our previous lecture we discussed about the carbohydrate glucose. Ready? And we complete the cyclic structure of glucose. Glucose has two types of enomeric form, crystalline enomeric form, alpha glucose and beta glucose. So if we have D plus glucose, it means capital D, and plus means dextrorotatory, which is rotate plant polarized light into right side, then it is known as dextrorotatory plus glucose. So if we have the glucose D plus glucose, capital D plus glucose, which have two type of enomeric structure, alpha D plus glucose and beta D plus glucose, in which it has two types of cyclic form, which is given by the another two different scientists like Fischer and Haworth and Hertz. Fischer gives the hemiacetal structure of glucose, alpha glucose and beta glucose, and Haworth and Hertz gives the pyranose cyclic structure type glucose like alpha and beta, in which if OH functional group in the cyclic structure of enomeric carbon is present in right side in Fischer, and in the downside, on the downside of Haworth-Hertz projection pyranose structure on enomeric carbon, that is known as alpha D plus glucose. If OH functional group is present on the top, it means upper side, in on the enomeric carbon of Haworth projection, or in left side of Fischer projection on enomeric carbon, then it is known as beta D plus glucose. Ready? But then another carbohydrates like disaccharide, trisaccharides, polysaccharides. Ready? But the topics are deleted by the Gujarat government board. गुजरात बोर्ड ने सभी टॉपिक को डिलीट कर दिए. ये साल आपको पढ़ने नहीं है, तो वो टॉपिक को मैं साइड में रखता हूँ. सिर्फ मोनोसेकेराइड ही पढ़ना था और उसमें ही भी आपको सिर्फ ग्लूकोज ही पढ़ना था. तो ग्लूकोज हमने पढ़ लिया, उसका साइक्लिक स्ट्रक्चर भी देख लिया, एसाइक्लिक स्ट्रक्चर कैसे प्रूव किया वो भी देख लिया. मगर आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं दूसरा मोलिक्यूल, अनदर मोलिक्यूल, बायो मोलिक्यूल, एंड दैट इज प्रोटीन. Protein is very, very, very most important for living things. It is the most important biomolecule, because protein have different types of functions for our body. It means for human body. बहुत सारे work function है उसमें. वो enzyme के जैसे भी work कर सकता है, वो hormones की तरह भी work कर सकता है, ठीक है, वो एक कैटालिटिक रिएक्शन में सपोर्टिव भी हो सकता है, बहुत सारे वो एंटीबॉडी डेवलप करने के लिए भी काम आ सकता है. मतलब बायो मोलिक्यूल्स में जो प्रोटीन है वो ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ही एसेंशियल है, उस पे तो नाम आया प्रोटीन. सो डियर स्टूडेंट्स, प्राइमरी वर्ड से आप समझ सकते हो कि ये बायो मोलिक्यूल कुछ ऐसा है जो कोई भी ह्यूमन बींग को, कोई भी इंसान या तो दूसरे लिविंग थिंग हो, उसको सर्वाइव करने के लिए पूरी लाइफ, उसके बॉडी को मेंटेन करने के लिए, रूटीन बायोकेमिकल रिएक्शंस को बैलेंस करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो कोई बायो मोलिक्यूल है तो वो है प्रोटीन. बगैर प्रोटीन इंसान रह भी नहीं सकता, कोई भी लिविंग थिंग बच नहीं सकती. तो वो हो जाएगा प्राइमरी एसेंशियल मोलिक्यूल. सो ऑन द बेस ऑफ प्राइमरी एसेंशियल मोलिक्यूल, वर्ड ग्रीक वर्ड प्रोटियोज, एंड ऑन द बेस ऑफ प्रोटियोज वी यूज हियर वर्ड प्रोटीन. In which pro and in is suffix used for all type of protein like hemoglobin, myoglobin, myosin, globulin. Ready? Different types of protein, we for different types of protein we have to use a suffix in for the naming of protein. And pro word, pro means primary. So all the protein, सभी प्रोटीन के लिए प्रो, प्रो मीनिंग आ गया प्राइमरी, क्योंकि वो एसेंशियल है. प्राइमरी एसेंशियल, एसेंशियल एंड इन, हम प्रोटीन के सफिक्स को लगाते हैं. मतलब कोई भी प्रोटीन के पीछे इन आएगा, जैसे कि हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन में इन आ गया, ठीक है. अभी
प्रोटीन का सोर्स कौन सा? सबसे पहली मैंने बात की मोस्ट एबंडेंट बायोमोलेक्यूल्स फॉर लिविंग थिंग। अभी सोर्स प्रोटीन कहां से मिलेगा? नॉन वेजिटेरियंस जो होंगे उसे मीट से मिल सकता है। एग सबसे ज्यादा प्रोटीन का सोर्स है। प्रोटीन आपको अगर चाहिए और स्पेशली अल्बुमिन प्रोटीन चाहिए तो आप एग खा सकते हो, क्योंकि एग को साइंटिफिकली बोला जाता है अल्बुमिना। बच्चों अल्बुमिना वर्ड, अल्बुमिन प्रोटीन का बहुत बढ़िया सोर्स है, ठीक है, जो हमारी बॉडी में जो ब्लड है वो उसका स्टिकीनेस मेंटेन करने के लिए बहुत ही यूजफुल है। सो एग इज मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स फॉर प्रोटीन। देन आफ्टर मिल्क, पीनट्स इज ऑल्सो इज इंपॉर्टेंट सोर्स, एंड ग्रीन वेजिटेबल्स आर मोस्ट यूजफुल मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स फॉर प्रोटीन। सो द सोर्सेज आर मिल्क, चीज, पीनट, फिश, मीट, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। रेडी, बहुत सारे सोर्स है, मगर आपकी बॉडी में प्रोटीन की मात्रा मेंटेन रहनी चाहिए। अगर कम हो गया तो प्रोटीन के डेफिशिएंसी की वजह से प्रोटीन का जो फंक्शन होगा, शायद हार्मोनेटिकल फंक्शन होगा तो हार्मोनल चेंजेस भी आ सकते हैं, एंजाइमेटिक उसका फंक्शन होगा तो एंजाइमेटिक प्रोसेस में भी दिक्कत हो सकती है, उसकी वजह से फीवर भी आ सकता है, तो बहुत सारी बीमारी भी आ सकती है अलग अलग टाइप की जो प्रोटीन पे बेस होती है। उसके बाद सपोज इंसुलिन, इंसुलिन इज वन टाइप ऑफ प्रोटीन। रेडी, सो इंसुलिन क्या करता है कि आपकी बॉडी में अगर शुगर है तो शुगर को डाइजेस्ट करके उसको एडीपी को एडीपी जनरेट करने के लिए बहुत ही यूजफुल होता है। अगर आपकी बॉडी में इंसुलिन की कमी महसूस होती है, अगर आपकी बॉडी में पेनक्रियास से अगर इंसुलिन डेवलप नहीं हो पाता तो आप डायबिटिक पेशेंट हो सकते हो। आपकी बॉडी में जो ग्लूकोज है, वो शुगर है, वो इंक्रीज होता जाएगा, ब्लड में यूरिन में भी ऐड हो जाएगा। अगर डायबिटीज हो गया, अगर शुगर बढ़ गया तो आपके एंटीबॉडी सिस्टम में भी डिस्टर्बेंस जनरेट हो सकता है, ठीक है। तो अगर प्रोटीन कम है हमारी बॉडी में तो सबसे पहले हमें डॉक्टर की सलाह लेनी होगी और उसकी दी गई मेडिसिन और आपको ग्रीन वेजिटेबल्स या तो यहां पे जो सोर्स है उस पर आपको फोकस करना होगा, ठीक है। दूसरी बात, प्रोटीन्स आर अकर्स इन एवरी पार्ट ऑफ बॉडी। हमारी हर एक बॉडी पार्ट में आपको प्रोटीन मिल सकता है एंड फॉर्म द फंडामेंटल बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस ऑफ लाइफ। सपोज आपकी बॉडी में हार्मोनल डेवलपमेंट के लिए जो कोई इंपॉर्टेंट एसेंशियल जो बायोमोलेक्यूल है वो भी प्रोटीन है, एंटीबॉडी डेवलप करने के लिए भी प्रोटीन है, हमारी बॉडी में ग्लूकोज को डाइजेस्ट करके मतलब शुगर को डाइजेस्ट करने के लिए भी जो जरूरी है वो भी प्रोटीन है। तो हर एक बायो मोलेक्यूल में अलग अलग टाइप, हर एक बायोकेमिकल रिएक्शंस में अलग अलग प्रोटीन का कुछ इंपॉर्टेंस है। तो हमें क्या करना होगा, प्रोटीन के बारे में जानना होगा। अगर प्रोटीन के बारे में आपको जानना है तो सबसे पहले आपको जानना ये होगा कि प्रोटीन कैसे बनता है, प्रोटीन का फॉर्मेशन कैसे होता है। सो माई डियर स्टूडेंट्स, ऑल द प्रोटीन्स आर वन टाइप ऑफ पॉलीमरिक कंपाउंड। It is macromolecule and which is formed by the polymerization of amino acids. मतलब कोई भी प्रोटीन हो वो एमिनो एसिड से ही फॉर्म हो सकता है। बहुत सारे एमिनो एसिड एक दूसरे के साथ जुड़ के, ऐसा जरूरी नहीं है कि एक ही टाइप का एमिनो एसिड एक दूसरे के साथ मर्ज होके बॉन्ड बना के और मैक्रोमोलिक्यूल बना के प्रोटीन बनाता, नहीं, बहुत सारे एमिनो एसिड जुड़ सकते हैं। नेचुरली 20 टाइप्स के एमिनो एसिड्स अवेलेबल है, नेचुरली 20 टाइप्स के एमिनो एसिड कुदरत मतलब नेचर में से मिलते हैं हमें, ठीक है। सो proteins are occurs in every part of body and form the fundamental base of structure and function of life, and they are also required for growth and maintenance of body, theek hai। to protein pehle maine bola essential hai, primary essentially biomolecule, essential biomolecule hai। so proteos word greek word and meaning primary, so protein word coming from proteos, really primary importance। all the proteins are polymer of alpha amino acid। तो ये अल्फा एमिनो एसिड क्या है, एमिनो एसिड क्या है वो हमें देखना होगा। रेडी, तो सबसे पहले हम एमिनो एसिड देखते हैं और एमिनो एसिड का हम पॉलीमराइजेशन करेंगे, जैसे इनिशियली डाइमराइजेशन, प्राइमराइजेशन, ओलिगोमराइजेशन एंड देन आफ्टर पॉलीमराइजेशन। रेडी,
आपको कैसे पता चला कि ये एमिनो एसिड से प्रोटीन बनता है? सिंपल है, अगर आप प्रोटीन मोलेक्यूल को हाइड्रोलाइज करते हो, हाइड्रोलिसिस करके उसको मैक्रो मोलेक्यूल में से माइक्रो मोलेक्यूल में कन्वर्ट करते हो, तो मतलब कि वो जो बॉन्ड हो गए मैक्रो मोलेक्यूल में बहुत सारे एमिनो एसिड्स कनेक्ट हो जाएंगे, मगर उसका आप हाइड्रोलिसिस करते हो तो उसमें से मोनोमर डेवलप होगा, ठीक है? तो वो मैक्रो मोलेक्यूल जब माइक्रो मोलेक्यूल में कन्वर्ट होगा तो आपको जो सबसे छोटा वाला सबसे माइक्रो मोलेक्यूल जिसे मोनोमर बोलते हैं, बेसिक फंडामेंटल मोलेक्यूल, वो होगा एमिनो एसिड। तो प्रोटीन के स्ट्रक्चर में जो फंडामेंटल मोलेक्यूल है जिसके पॉलीमराइजेशन से प्रोटीन फॉर्म होता है, वो जो फंडामेंटल मोलेक्यूल है वो है एमिनो एसिड। सबसे पहले हमें जानना होगा एमिनो एसिड का स्ट्रक्चर क्या है, नेचुरली हमें कितने एमिनो एसिड्स मिलते हैं, इस एमिनो एसिड को हमें कैसे क्लासिफाई करना है, उसका नाम कैसे दिया जाता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एमिनो एसिड। एमिनो एसिड, ये नाम से ही आपको स्ट्रक्चर पता चल जाएगा। एमिनो एसिड, एमिनो वर्ड यूजफुल फॉर एमिनो फंक्शनल ग्रुप विच इज बेसिक इन नेचर। An acid, acid word used for the carboxylic acid functional group. So in molecule of amino acid, both that type of functional groups are present, amino functional group and acid functional group. So the structure of amino acid is carbon, here COOH, here NH2 functional group is present, one hydrogen and here R. This is the structure of amino acid. So my dear students, here you can see the tetravalency of carbon in the amino acid. Why it is called amino acid? Because here one amino functional group and one carboxylic acid functional group is present in this molecule. Ready? So it is known as amino acid. And you can see in this amino acid, this carbon is chiral carbon. Why? Because the tetravalency of carbon is satisfied by different types of molecule, it means different types of functional groups or atom. चारों की चारों वैलेंसी अलग अलग एटम से या तो फंक्शनल ग्रुप से सेटिस्फाइड हो गई है, तो ये हो जाएगा किराल कार्बन, और ये किराल कार्बन है तो ये जो हमारा एमिनो एसिड है वो हो जाएगा ऑप्टिकली एक्टिव। अगर ये ऑप्टिकली एक्टिव है तो ये क्या कर सकता है? विच कैन रोटेट द प्लांट पोलराइज्ड लाइट आइदर इन राइट साइड और इन लेफ्ट साइड। सो वी कैन ऑब्टेन एमिनो एसिड फ्रॉम नेचर आइदर इन फॉर्म ऑफ डेक्स्ट्रो रोटेटरी और इन फॉर्म ऑफ लिवो रोटेटरी, मतलब वो ऑप्टिकली एक्टिव है। यहां पे बच्चों ये जो R है, ये R कोई अल्काइल फंक्शनल ग्रुप के लिए स्पेसिफिकली नहीं लिखा, यहां पे R एनी फंक्शनल ग्रुप, एनी फंक्शनल ग्रुप वेदर इट इज साइक्लिक और एसाइक्लिक, एनी वन, यहां पे आप कोई भी फंक्शनल ग्रुप कनेक्ट ले सकते, मतलब कोई भी, मतलब आपको नहीं लेना है वो जो नेचर में एमिनो एसिड मिलता है उसकी बात कर रहा हूं। यहां पे जो R होगा वो R सिर्फ अल्काइल के लिए नहीं है, यहां पे हाइड्रोजन भी हो सकता है, यहां पे नाइट्रोजन वाला कोई फंक्शनल ग्रुप भी हो सकता है, यहां पे सल्फर वाला फंक्शनल ग्रुप हो सकता है, यहां पे कोई साइक्लिक फंक्शनल ग्रुप हो सकता है, यहां पे एरोमेटिक रिंग वाला भी फंक्शनल ग्रुप हो सकता है कोई। R इट मींस डिफरेंट टाइप्स ऑफ फंक्शनल ग्रुप। तो यहां पे आप देखिए कि ये चारों अलग अलग फंक्शनल ग्रुप है, मगर ये एमिनो एसिड में इफ हाइड्रोजन R इज इक्वल टू हाइड्रोजन, इफ R इज इक्वल टू हाइड्रोजन देन इट विल बिकम COOH, यू कैन सी हियर कार्बन, सॉरी COOH NH2, हियर कार्बन एंड हाइड्रोजन is present in form of R, so it is not chiral, it is not chiral, optically inactive. Why? Because there is no chiral carbon is present in this type of amino acid. So exceptionally only single amino acid and which is known as glycine, glycine, this glycine amino acid is optically inactive, then another optically active, मतलब दूसरे वाले जितने भी amino acid है वो सभी के सभी optically active है, सिर्फ एक ही amino acid ऐसा है जो optically inactive है क्योंकि यहां पे R के बजाय लग गया hydrogen, ठीक है, तो वो हो जाएगा glycine। तो you can see it is a fundamental molecule of the for the formation of protein.
and by the hydrolysis of protein only alpha amino acids are obtained, can be obtained. मतलब सिर्फ amino acid मिलता है तो amino acid हो जाएगा monomer, मगर यहाँ पे दिक्कत ये आ गई सर, ये alpha amino acid का मतलब क्या होगा? बच्चों, अगर मेरे पास कोई मोलेक्यूल है जैसे कि सी डबल ओ एच और उसके बगल में कोई कार्बन है, ठीक है, तो हमें वो कार्बन को अगर नंबर देना है, तो यहाँ पे मैं सपोज लिखता हूँ यहाँ पे कोई ओ एच फंक्शनल ग्रुप है और यहाँ पे सी एच थ्री हो गया, चलो तो मुझे क्या करना होगा, जो मेन फंक्शनल ग्रुप है ये मेन फंक्शनल ग्रुप के जो बाजू वाला फंक्शनल ग्रुप है मुझे उसे बोलना होगा अल्फा. Then after adjacent carbon of alpha is known as beta, adjacent carbon of beta is known as gamma, delta, ready? तो ये हो जाएगा delta hydroxy carboxylic acid, right? Delta hydroxy carboxylic acid, क्योंकि delta position पे OH functional group है. मगर अगर ये nomenclature method को हम यहाँ पे amino acid में use करते हैं, तो क्या मिलेगा आपको, देखिए, ये जो COOH functional group जहाँ पे connected है, जिसके साथ वो carbon बोला जाएगा alpha carbon. और यहां पे आप देख सकते हो एमिनो फंक्शनल ग्रुप अल्फा कार्बन पे कनेक्टेड है, सो दिस टाइप ऑफ एमिनो एसिड इज नोन एज अल्फा एमिनो एसिड. नेचुरली ऑल द एमिनो एसिड्स वी कैन अकर्स इन फॉर्म ऑफ अल्फा, ऑब्टेन वी कैन इन फॉर्म ऑफ अल्फा एमिनो एसिड, सो इट इज नोन एज अल्फा एमिनो एसिड. रेडी, दिस इज अल्फा एमिनो एसिड्स, राइट? सो बाय द हाइड्रोलिसिस ऑफ प्रोटीन ओनली अल्फा एमिनो एसिड्स कैन बी ऑब्टेन. All the amino acids are optically active. मैंने पहले ही बोल दिया सभी के सभी optically active, क्योंकि उसमें एक कीराल कार्बन प्रेजेंट है, मगर except glycine optically inactive. क्यों भाई? क्योंकि R के जगह पे यहाँ पे अगर हाइड्रोजन आ गया तो ये कीराल कार्बन नहीं बचेगा, ये कीराल नहीं रहेगा, कीरालिटी उसकी डिसअपियर हो जाएगी, तो वो हो जाएगा optically inactive. It is known as glycine. बच्चों, नेचर में से आपको ग्लाइसिन टोटल 20 टाइप्स के मिल पाते हैं, टोटल 20 टाइप्स के एमिनो एसिड्स पॉसिबल है. बायोलॉजी के स्टूडेंट को वो 20 एमिनो एसिड को याद रखना पड़ेगा, क्योंकि बायोलॉजी में भी बायो मोलेक्यूल आता है और वो बहुत ही डेप्थ में आता है, उतना डेप्थ में नहीं आता केमिस्ट्री में, मगर बायोलॉजी में जो बायो मोलेक्यूल आता है उसमें आपको आपके टीचर ने 20 एमिनो एसिड्स याद रखवा लिए होंगे, ठीक है. मैथ्स के जो स्टूडेंट है ए ग्रुप वाले, उसे कोई टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि केमिस्ट्री में सभी एमिनो एसिड्स के नाम याद रखना जरूरी नहीं है, सो डोंट वरी. हाँ, कुछ कुछ याद रखने होंगे, कैसे रखने होंगे वो हम देख लेंगे, वो हम याद रख लेंगे, मगर नेचुरली आपको टोटल 20 टाइप्स के एमिनो एसिड मिल सकते हैं. एलेनिन, वेलाइन, ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन, ग्लाइसिन, सेरिन, सिस्टीन, मिथियोनिन, थ्रियोनिन, एस्पार्जिन, ग्लूटामिन, एस्पार्टिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड, लाइसिन, आर्जिनिन, फिनाइलएलेनिन, टायरोसिन, प्रोलिन, हिस्टिडिन एंड ट्रिप्टोफेन. हो गया 20. रेडी, 200 की 200 एमिनो एसिड मैंने बोल दिए. वो सभी एमिनो एसिड नेचर में से ही मिलते हैं और सभी के सभी अल्फा एमिनो एसिड ही है. एक्सेप्शनली कोई कोई एमिनो एसिड ऐसे है जो साइक्लिक सेकेंडरी है, मगर वो हम देखेंगे. और दूसरी एक बात याद रखना, ये जो एमाइन होगा वो होगा प्राइमरी एमाइन. ये होगा कौन सा एमाइन? प्राइमरी एमाइन, ठीक है. एमिनो एसिड में जो एमाइन आपको मिलता है वो प्राइमरी एमाइन होता है, मगर प्रोलीन एक ऐसा स्ट्रक्चर है, प्रोलीन एमिनो एसिड ऐसा है जिसमें सेकेंडरी एमाइन फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है. कैसा है, क्या है, वो हम देखेंगे बाद में, जब जरूर होगा तब देखेंगे. सिर्फ आपको अभी के लिए इतना ही याद रखना होगा कि एमिनो एसिड में NH2 फंक्शनल ग्रुप एंड COOH फंक्शनल ग्रुप दोनों प्रेजेंट है. इट मींस इन स्ट्रक्चर ऑफ एमिनो एसिड NH2 एंड COOH बोथ फंक्शनल ग्रुप्स आर प्रेजेंट, सो इट इज नोन एज एमिनो एसिड इन व्हिच द एमिनो एसिड्स आर ऑप्टिकली एक्टिव, बिकॉज द कार्बन, सेंट्रल कार्बन ऑफ एमिनो एसिड एक्ट एज अ कीराल कार्बन, सो इट इज ऑप्टिकली एक्टिव, सो इट कैन रोटेट प्लान पोलराइज्ड लाइट आइदर इन राइट साइड और लेफ्ट साइड. बट एक्सेप्शनली ओनली ग्लाइसिन इज ऑप्टिकली इनएक्टिव. ओके, मैंने आपको ये भी बताया कि चलो भाई ये जो एमिनो एसिड है वो अल्फा एमिनो एसिड, मगर हम जब रिलेटिव कॉन्फिगरेशन के बारे में बात करते हैं तो एमिनो एसिड के दो टाइप के स्ट्रक्चर पॉसिबल है रिलेटिव कॉन्फिगुरेशन. तो ये रिलेटिव कॉन्फिगुरेशन पे देखते चलो, जो हमने स्टीरियो केमिस्ट्री में देखा था हेलो एल्केन हेलो इन चैप्टर में, रिलेटिव कॉन्फिगुरेशन फॉर एमिनो एसिड. यहां पे बच्चों रिलेटिव कॉन्फिगुरेशन में आप देखोगे, अगर यहां पे मैंने COOH यहां पे लिख दिया, ये वाला हो गया H, ये NH2 हो गया और ये हो गया R, ठीक है. R इट मींस एनी फंक्शनल ग्रुप इन विच यू कैन सी इन दिस एमिनो एसिड, दिस NH2 फंक्शनल ग्रुप इज प्रेजेंट इन राइट साइड एंड
इफ रिलेटिव फंक्शनल कॉन्फ़िगरेशन में बच्चों आपको NH2 या तो OH फंक्शनल ग्रुप के बेस पे ही कॉन्फ़िगरेशन डिसाइड करना होगा. एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन मींस RS कॉन्फ़िगरेशन एंड रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन मींस कैपिटल D एंड कैपिटल L कॉन्फ़िगरेशन. देयर इज नो एनी रिलेशन बिटवीन कैपिटल D एंड स्मॉल D, कैपिटल L एंड स्मॉल L, बिकॉज़ कैपिटल D एंड कैपिटल L इज द रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन व्हिच इंडिकेट द स्टीरियो स्ट्रक्चर और द पोजीशन ऑफ OH एंड NH2 फंक्शनल ग्रुप. ये पोजीशन डिटेक्ट करता है कैपिटल D एंड कैपिटल L, जबकि स्मॉल D एंड स्मॉल L वो तो प्रॉपर्टी हो जाएगी किसी कंपाउंड की, वो ऑप्टिकली एक्टिव एक्टिविटी दिखाता है. स्मॉल D बोलेगा कि अगर आपके मॉलिक्यूल, ये मॉलिक्यूल के सॉल्यूशन में से आपको प्लान पोलराइज्ड लाइट पास करते हो तो वो अगर प्लान पोलराइज्ड लाइट राइट साइड रोटेट होता है तो वो कंपाउंड हो जाएगा डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लेफ्ट साइड रोटेट करता है तो वो हो जाएगा लीवर रोटेटरी. वो प्रैक्टिकली आपको पता चलेगा, कोई भी मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर को देख के आप जान नहीं पाओगे कि वो स्मॉल D होगा या स्मॉल L होगा, या तो प्लस या तो माइनस होगा, या तो डेक्स्ट्रो या तो लीवर रोटेटरी होगा. मगर कैपिटल D एंड कैपिटल L रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन है, वो तो स्ट्रक्चर का कॉन्फ़िगरेशन बताता है, अरेंजमेंट बताता है. वो तो आप स्ट्रक्चर देख के बता सकते हो कि अगर OH और NH2 फंक्शनल ग्रुप किराल कार्बन के राइट साइड में प्रेजेंट है, देन वी कैन यूज योर R कॉन्फ़िगरेशन, नॉट R बट आई एम सॉरी कैपिटल D कॉन्फ़िगरेशन. D मींस डेक्स्ट्रो राइट साइड. बट इफ द कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एमिनो एसिड is like this one R, then you can see here this carbon is also chiral carbon, alpha carbon, it is alpha amino acid because amino and acid double H both functional groups are present. But you can see here this NH2 functional group is present in left side, then it is known as L configuration. It is L configuration of amino acid. So we have two types of configuration for the structure of amino acid, capital L amino, capital L type amino acid and capital D type amino acid, capital L and capital D. But after hydrolysis of a protein or in the formation of protein, only L type, it means L configuration type amino acids are useful. या तो आप नेचुरली कोई एमिनो एसिड को ऑब्टेन करते हो तो उसमें एल एमिनो एसिड सबसे ज्यादा मिलेगा, ये बात आपके जहन में रखना होगा. मोस्ट नेचुरली अकरिंग एमिनो एसिड्स हैव एल कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, मोस्ट ऑफ एमिनो एसिड में एल कॉन्फ़िगरेशन होगा. बच्चों एमिनो एसिड का नोमेनक्लेचर कैसे करना है? एमिनो एसिड का नोमेनक्लेचर ट्रिवियल नेम से होता है. कोई IUPAC नेम दे सकते हो, ऐसा नहीं है, मगर सभी एमिनो एसिड का नाम है वो ट्रिवियल नेम से दिया है. जैसे ग्लाइसिन, ग्लाइसिन वर्ड कमिंग फ्रॉम ग्लाइकोज एंड ग्लाइकोज मींस स्वीट, क्योंकि ग्लाइसिन है वो स्वीट है, टेस्ट में स्वीट है, तो ट्रिवियल नेम. या तो वो कहां से मिलता है, सोर्स से कहां से मिलता है उस पर डिपेंड करता है, या तो उसका टेस्ट कौन सा है उस पर डिपेंड करता है, उसके बेस पे ट्रिवियल नेम दिए जाते हैं. टोटल 20 टाइप के एमिनो एसिड है, मैंने आपको पहले ही बता दिया. कौन से वाले? एलेनिन. एक्चुअली आपको 20 टाइप के एमिनो एसिड याद रखने के लिए मैं ट्रिक बता सकता हूं. ए वैल्यू आ ग्लासेस सिमिथ्री, एग्लू, एग्लू आला, फीटा प्रोहिट्री, सबकी अलग अलग ट्रिक होगी. आपको ये याद रखने की भी जरूरत नहीं है. ए ग्रुप वालों बच्चों को, बी ग्रुप वाले को याद रखना होगा तो आपने 11th में ही बायोलॉजी में याद रख लिया होगा, ठीक है. फिर भी मैं आपको बताता हूँ, टोटल 20 टाइप के एमिनो एसिड है, किसी को भी याद रखना नहीं है. कुछ थोड़े बहुत याद रखने हैं, कैसे याद रखने हैं, कौन से याद रखने, मैं आपको बताऊंगा, ट्रिक से भी बता दूंगा कि कैसे आपको याद रखने हैं जब हम क्लासिफिकेशन देखेंगे एमिनो एसिड का. रेडी? तो वापिस बोल रहा हूं, ऑल दी एमिनो एसिड्स आर ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड इन विच टू फंक्शनल ग्रुप्स आर प्रेजेंट, NH2 एंड COOH. So it is known as amino acid, but the amino a functional group is present on alpha position of COOH, so it is known as alpha amino acid. So during hydrolysis, after the hydrolysis of protein, we can obtain alpha amino acid and all the amino acid having L configuration. All the amino acids are optically active because chiral carbon is present, but exceptionally glycine is optically inactive because in glycine, in place of R here, present hydrogen.
रेडी। यहाँ पे R सिर्फ अल्काइल नहीं है, अलग अलग फंक्शनल ग्रुप हो सकते हैं। जैसे अगर मैं अल के बजाय CH3, R के बजाय CH3 डाल दूंगा तो वो हो जाएगा एलेनिन। यहाँ पे CH3 के बजाय CH2C6H5 डाल देता हूँ R के जगह पे तो वो हो जाएगा फिनाइल एलेनिन। यहाँ पे हाइड्रोजन डाल दिया तो वो हो गया ग्लाइसिन। मतलब यहाँ पे कोई भी एमिनो एसिड एक दूसरे से कैसे अलग होगा, ठीक है? तो ऑल द एमिनो एसिड्स आर वेरिएबल फ्रॉम ईच अदर बाय कनेक्टिंग फंक्शनल ग्रुप R। अब कोई भी एमिनो एसिड ले लो, कोई भी दुनिया में जितने हैं 20 के 20 सभी एमिनो एसिड में यहां से ही आपको चेंज मिलने वाला है। बाकी का ये जो पोर्शन है वो तो कॉमन ही होगा। ऑलमोस्ट एमिनो एसिड द L फंक्शनल ग्रुप L कॉन्फिगरेशन इज प्रेजेंट बट ऑल द एमिनो एसिड्स आर डिफर फ्रॉम ईच अदर बाय R कनेक्टेड फंक्शनल ग्रुप I। R वो आपको याद रखना होगा, ठीक है? दूसरी बात, अगर हम बात करते हैं कि कैसे क्लासिफाई करना है एमिनो एसिड को, तो बच्चों एमिनो एसिड है तो एसिड है वो हो जाएगा हमारा एसिडिक फंक्शनल ग्रुप। तो आप एसिड के बेस पे बोल सकते हो कि सर एमिनो एसिड एसिडिक नेचर में होगा, उसका नेचर एसिडिक होगा, ठीक है? तो दूसरा बोलेगा अरे सर ऐसा नहीं है, NH2 फंक्शनल ग्रुप भी है, NH2 फंक्शनल ग्रुप तो बेस होता है, तो हो सकता है एमिनो एसिड है वो बेसिक नेचर वाला होगा। कोई बोलेगा अरे सर ये तो न्यूट्रल भी हो सकता है क्योंकि उसमें सी डब्ल्यू एच भी और एन एच टू भी है, दोनों एक सी डब्ल्यू एच एसिडिक नेचर वाला एक एन एच टू बेसिक नेचर वाला, दोनों को मिला के एक दूसरे को न्यूट्रल कर देंगे, हो जाएगा न्यूट्रल एमिनो एसिड, कोई भी हो सकता है। तो ऑन द बेसिस ऑफ एसिडिटी एंड बेसिसिटी वी कैन क्लासीफाई इन टू थ्री पार्ट्स, एसिडिक एमिनो एसिड, बेसिक एमिनो एसिड एंड न्यूट्रल एमिनो एसिड। तो बच्चों अब हम नेक्स्ट लेक्चर में जब आएंगे तब डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ एमिनो एसिड। तब हम एसिड को कौन सा एमिनो एसिड है वो एसिडिक है, कौन सा वाला बेसिक है, कौन सा वाला न्यूट्रल है, वो सभी के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद प्रोटीन्स बनाने के लिए एमिनो एसिड का लिंकेज कैसे होता है, ठीक है? जो कौन सा वाला बॉन्ड बनता है उन दो एमिनो एसिड के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसे बोला जाता है पेप्टाइड बॉन्ड। एंड व्हेन टू एमिनो एसिड्स आर कनेक्ट विथ ईच अदर बाय द रिमूविंग ऑफ H2O देन इट इज नोन एज डाइपेप्टाइड। थ्री एमिनो एसिड्स आर कनेक्ट विथ ईच अदर देन इट फॉर्म ट्राइपेप्टाइड एंड प्रोटीन इज वन टाइप ऑफ पॉलीपेप्टाइड। सो हाउ कैन वी फॉर्म द पेप्टाइड बॉन्ड वी विल डिस्कस इन अवर अनदर नेक्स्ट लेक्चर। रेडी? सो टिल दैट लेक्चर गुड बाय, टेक केयर एंड जय श्री कृष्ण।